तो आप ये देख सकते हैं किस तरह बारिश बर्फ़बारी है और किस तरह मेरे गेटअप आप चेक कर सकते हैं, सारा ढका हुआ है इस मौसम में। तो आप इस सफ़र में मेरे साथ बने रहे। आगे देखते हैं कौन सी मुश्किलात हमें दरपेश होंगी, किन चैलेंजों का हम सामना करेंगे। तो मैंने खाने के लिए भी बैग में, ये आप देख सकते हैं बैग में कुछ रखा है। 1 मिनट यहाँ ठहरते हैं, आ जाए। आहा, यहाँ थोड़े रेस्ट करने के बाद फिर हम सफ़र में जाएंगे, दोबारा अपनी सफ़र स्टार्ट करेंगे। ये अब बैग की हालत आप देख सकते हैं, काफ़ी ख़राब है। ये मैं जो तलाश करने वाली वो जो चीज़ है वो ये है। हाँ, मिल गया। अच्छा ठीक है, ये एक अच्छी चीज़ हो गई दिखाने के लिए।